हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। मैं हूं आपका होस्ट अमन और आज की वीडियो लेके आया हूं मैं टाइपिंग टेस्ट के लिए जो बेस्ट कीबोर्ड हैं उसके बारे में। जैसे कि आप लोगों को पता होगा कि जो टाइपिंग टेस्ट है उसके लिए कई जगह पे जो हमारे अलग अलग जो डिपार्टमेंट हैं, जैसे हिमाचल का जो अभी जेओए का चल रहा है, इसमें अपना जो कीबोर्ड है वो लेके जा सकते हैं। तो इस पर्पज़ के लिए अगर आप अपने ही कीबोर्ड को लेके जाना चाहते हैं और अगर आपके पास अभी समय है तो अपना कीबोर्ड ख़रीद के उस पर प्रैक्टिस शुरू कर सकते हैं घर पे ही। तो इस वीडियो में मैं आपको बताना चाहूँगा कि कौन कौन से जो कीबोर्ड हैं वो आपको बेस्ट रहेंगे। पहले तो बात कर लेते हैं हम जो हमारे वायर्ड कीबोर्ड जो नॉर्मल आते हैं, जैसे कि जो मेम्ब्रेन वाले जो कीबोर्ड आते हैं उनकी कॉस्ट भी कम रहती है। दो तरह के कीबोर्ड होते हैं गाइस, एक मैकेनिकल और एक मेम्ब्रेन। जो मेम्ब्रेन वाले हैं उसकी कॉस्ट कम रहती है, पर जो टाइपिंग की अगर बात की जाए, जो सरकारी डिपार्टमेंट रहते हैं और बैंक्स वगैरह में जो मैकेनिकल कीबोर्ड यूज़ किए जाते हैं, तो मेम्ब्रेन कीबोर्ड में आप HP का एक कीबोर्ड है ये परचेज़ कर सकते हैं। और इसके साथ साथ इसकी कॉस्ट अभी काफ़ी चल रही है। तो ये जो जेब्रोनिक्स का कीबोर्ड है, अगर आपका कॉस्ट का इशू है तो ये भी अच्छा है, क्योंकि टाइपिंग में मेनली आपकी प्रैक्टिस चाहिए। अगर आपकी पहले से प्रैक्टिस है तो आप किसी भी कीबोर्ड पे अच्छा कर सकते हैं। और ये जो लॉजिटेक का कीबोर्ड है ये भी बेस्ट है अगर आप अभी टाइपिंग शुरू कर रहे हैं करना, तो ये भी एक अच्छा ऑप्शन रहेगा अगर आप ये कीबोर्ड लेके जाएंगे। और यहाँ पे और भी बहुत सारी चॉइसेस हैं। बेसिकली जो टच टाइपिंग के लिए आपको सॉफ्ट कीबोर्ड, जैसे कि एक डेल का कीबोर्ड आता है जो कि लैपटॉप की कीज़ की तरह ये इसकी कीज़ रहती हैं। तो ये आपकी चॉइस पे डिपेंड करता है फ्रेंड्स कि आपको किस तरीके का जो है कीबोर्ड अच्छा रहेगा। पर जो जहाँ तक मेरी चॉइस है तो मैं आपको जो रेज्ड की के साथ, जैसे लॉजिटेक का कीबोर्ड आता है, जेब्रोनिक्स का भी आता है, तो मैं आपको वही सजेस्ट करूँगा कि आप उसी पे टाइपिंग सीखें, जिससे कि हमारी एरर जो है कम से कम होंगे और आपका जो हाथ अच्छा बैठेगा। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको कुछ मैकेनिकल कीबोर्ड हैं उसके बारे में आपको बताते हैं। जो टाइपिंग के लिए जो बेस्ट चॉइस रहती है टाइपराइटर की, या जो भी टाइपिंग करते हैं, तो मोस्टली जो मैकेनिकल कीबोर्ड को ही प्रेफर करते हैं और इस पर हाथ अच्छा बैठता है और जो आपकी टाइपिंग की स्पीड है वो भी अच्छी बनती है। तो मेनली जो ज़्यादा जो कीबोर्ड यूज़ किया जाता है वो ये TVS का गोल्ड करके जो कीबोर्ड मैकेनिकल आता है, ये बहुत सारे एस्पिरेंट और कैंडिडेट्स द्वारा जो है यूज़ किया जाता है। अगर आपके अभी टाइपिंग टेस्ट में टाइम है तो आप इस कीबोर्ड को भी परचेज़ करके इस पर टाइपिंग शुरू कर सकते हैं और अपनी जो स्पीड है वो इंक्रीज़ कर सकते हैं। अभी अगर मैं अपनी बात करूं तो मैं अभी लॉजिटेक का जो कीबोर्ड यूज़ कर रहा हूं, और मैंने अभी सोचा है कि अभी मेरा जो टाइपिंग टेस्ट है उसमें अभी टाइम है 1 महीने के अराउंड, सवा डेढ़ महीने के अराउंड। तो मैं जो है इस TVS गोल्ड को अभी परचेज़ कर रहा हूँ, जो 1-2 दिनों में मेरे पास आ जाएगा, और मैं उस पर जो है अभी अपनी स्पीड को इंक्रीज़ करने की कोशिश करूँगा। तो आज की वीडियो में इतना ही गाइस, मिलेंगे किसी और नई वीडियो में। प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब माय चैनल। धन्यवाद।